हाय गाइज हरे कृष्णा आपण समस्त को पुणी आ गोटे मोर मिनी फूड रिव्यू ब्लॉग को स्वागत। तो मुझे आज ऐसे पहुंच जाइए कॉफी कनेक्शन जोटा कि आईडी मार्केट रे अच्छी। तो भुवनेश्वर रे एते ठंडा पड़ू तो मुझे भाविली कि इवनिंग रे टिके कोटे कड़कदार चाय गोटे पीके आसबि से मुझे ये पहुँची गली। तो ये आसी देखला बेलू किसी हेल्दी ऑप्शन रे थिला। तो से हेल्दी ऑप्शन देखला बेलू वेज मिलेट नूडल्स थिला। मुझे गोटे मगेदेली आ गोटे कड़कदार चाह अदरक वाला चाह मगेदी। तो यार भीतर इनग्रेडिएंट्स तो बहुत बढ़िया थिला, सिटिंग अरेंजमेंट बहुत बढ़िया थिला और बाकी रहा खाଇବା नूडल्स बहुत बढ़िया थिला। लागू ही नतला मांडिया रे बनाई बोली, किंतु चाह मते बहुत डिसअपॉइंटेड कला। मते बिल्कुल भी चाह भल लागलानी। आपण जदि चाहूचंती कि एठी ट्राई करिया पे ताले डेफिनेटली ई जगह को भी थरे चेकआउट करंतु। थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग।